बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है सबकी। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। बनाना जो है ना वो उसका मौसम आ गया है। मौसम तो आया ही हुआ है लेकिन हमारे घर जो है ना वो आज आए हैं और एप्पल का जूस पी पी के जो है ना मेरा कज़न जो है वो कहता है कि मैं थक गया हूँ। एक ज़ाहिर है पहले मैंगो का जूस बनता था, फिर एप्पल का जूस बना और फिर अब जो है ना बनाना आना शुरू हुआ है। तो वो कहता है कि अब मुझे बनाना का शेक बना के दो। तो सिर्फ़ वो क्या अक्सर ऐसा होता है ना कि आप बनाना के साथ जो है वो एप्पल भी डाल देते हैं, लेकिन वो कह रहा था सिर्फ़ जो है ना मुझे बनाना डाल के दो। और साथ जो है ये मैंने ड्राई फ्रूट सारा मिक्स करके ना फक्कियाँ जो बनाते हैं वो बना के रखी हुई हैं। तो उसके 2 चम्मच इसके अंदर डाल के तो मैंने शेक बना के जो है उसको दे दिया। और आज ये इतना मज़े का इतना टेस्टी बना था ना, ये ड्राई फ्रूट डालने से ना जो शेक होता है ना वो और ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार सा हो जाता है। तो फिर उसके बाद जो है ना इसको शेक वगैरह बनाने के बाद आज खाना बनाना था दिन के टाइम ही, क्योंकि रात को जो हांडी बनाई थी वो ख़त्म हो गई थी। तो दिन को अब जो है मेन्यू वो ये था कि गोश्त और साथ चने की दाल बनानी थी। गोश्त और चने की दाल जो है ना इसकी बहुत आसान सी रेसिपी है। चने की दाल जो है वो मैं एक साइड पे जो है चूल्हे के वो हल्की आंच पे उबालने के लिए रख दूँगी, वो अच्छे से गल जाएगी। इतने में जो है ना मसाला वगैरह तैयार करके तो उसके अंदर गोश्त डाल देना है। और गोश्त अगर आपने प्रेशर लगाना है तो प्रेशर लगा लें, अगर आपका वैसे ही गल जाता है तो वैसे ही गला लें। तो मुझे अभी थोड़ी जल्दी थी क्योंकि मैंने और भी बहुत सारे काम करने थे आज, तो इसलिए जो है ना मैंने आज ये न्यू वाला स्ट्रेनर यूज़ किया है और इससे जो है ना मैं निकाल रही थी। बहुत ज़बरदस्त है, मतलब मुझे बहुत अच्छा ये मिल गया है। गोश्त को जो है ना वो मैंने प्रेशर लगा कर गला लिया था और जो है ना चने की दाल वो भी हल्की आंच पे मैंने चढ़ाई हुई थी, तो वो भी जो है ना बन गई है। तो एक्चुअली में ना मुझे ना एकदम से हिचकी लग गई है और मेरा जो है ना यही टाइम है जिस टाइम पे मुझे ना वॉइस ओवर करना होता है। और मैंने पानी भी पिया पर जो है ना अभी तक नहीं जा रही। किचन में जो है ना मैं इन टिप्स को जो फॉलो करके ना मेरी ज़िंदगी बड़ी आसान हो गई है। किचन के काम जो होते हैं ना वो इजीली मेरे से हो जाते हैं, वरना ना गंद वगैरह पड़ा हो ना तो आपका बिल्कुल भी दिल नहीं करता किचन में काम करने का। ख़ास तौर पे अगर खुशका इधर उधर गिरा वो आप कहते हो यार ये भी क्या एक टेंशन ही है कि बार बार साफ़ करो शेल्फ़ों को, बार बार जो है ना खुशका। ज़ाहिर है तीनों टाइम हमारी तो रोटी पकती है, तो जिनके घर रोटी जो है ना वो तीनों टाइम पकती है उनके लिए ये मैट बहुत ज़बरदस्त है। ये रोटी मैट है, ये आपको किसी भी मॉल से इजीली मिल जाता है। 500 400 500 रुपये का इजीली मिल जाता है, ठीक है। तो ये जो है ना बहुत ज़बरदस्त भी है। इसके ऊपर जो है ना जितना भी खुशका गिरे ये जो है ये साफ़ सुथरा होता है, क्योंकि मैं जो है ना इसको यूज़ करने के बाद धो देती हूँ। तो ये तो बिल्कुल साफ़ सुथरा होता है। इसके ऊपर जितना भी खुशका गिरा हुआ हो ना आप दोबारा डब्बे के अंदर भी डाल सकते हो, ज़ाया नहीं होता। पहली बात इसकी ये है, बहुत ज़बरदस्त ये बात है। ये जो है ना दूसरी बात ये है कि इसको आप वॉश भी कर सकते हैं, वॉशेबल है। रोटी वगैरह बनाने के बाद जो है ना आप इसे वॉश करके जो है वो रख सकते हैं। और ये मेरा जो है ना वो ब्लैक कलर का है। इसके ऊपर से खुशका हालांकि उतर जाता है लेकिन ना एक वाइट सी लेयर इसके ऊपर रह जाती है। तो इसलिए जो है ना मैं कपड़े किसी के साथ साफ़ नहीं करती क्योंकि मुझे तसल्ली ही नहीं होती। मैं जो है ना इसे वॉश करके तो रख देती हूँ। दूसरी टिप जो है ना वो मैंने ये फ़ॉलो की हुई है कि मैं जो है ना ये साबुन और ये लिक्विड वगैरह ये पेस्ट ये जो है ना ये सब स्पंज वगैरह इनके लिए ना मैंने एक रैक रखा हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये रैक पे ना मैं जो है ना इस पे भी ना काफ़ी गंद सा हो जाता है, बहुत ये वाइट कलर का ना तो ये गंदा हो जाता है। तो जूसर का एक ब्रश है मेरे पास, ये एक्स्ट्रा था तो मैंने ना ये लिया हुआ है। आप कोई भी ब्रश ले सकते हैं। मैं ना इसके कोने खुरदरों में मारती हूँ तो ये ना अच्छे से साफ़ हो जाता है। और इस ब्रश से ना वैसे आपस की बात है बहुत ज़बरदस्त साफ़ होता है, तो इसलिए ये मैंने रखा हुआ है। तो इससे जो है ना ये रैक मतलब गंदा नहीं रह होता। मैं इसे होने ही नहीं देती रैक को गंदा, क्योंकि अगर ये रैक गंदा हो तो इन चीज़ों को रखने का फ़ायदा। ये अगर स्पंज वगैरह इंसान ऐसे भी तो इधर उधर रख देता है ना तो वो जगह वैसे ही गंदी होती है। तो इसलिए मैंने जो है ना ये मेरी टिप है कि मैं इसे रोज़ साफ़ करती हूँ।
तीसरे नंबर पर यह है कि मैं बर्तनों को जो है ना वो कभी भी सिंक में इकट्ठा नहीं होने देती। एक दो भी बर्तन हो ना, मैं फटाफट लगते हाथ जो है वो धो लेती हूँ और साथ जो है ना सिंक को अच्छे से जो है ना साफ़ कर देती हूँ। स्टील वूल से आप स्टील की कोई भी चीज़ साफ़ करते हैं ना वो चमकदार हो जाती है। और मैं सिंक को जो है ना इसी तरह ही जो है ना जैसे ही बर्तन धोती हूँ साथ जो है स्टील वूल से साफ़ सुथरा कर देती हूँ। और ये नहीं होता कि हर टाइम ही करती हूँ, मतलब जैसे सुबह के बर्तन धोए तो सारे बर्तन धोने के बाद, दिन के बर्तन धोए खाना खा के, दिन के बर्तन धोए खाना खाने के बाद जो है ना ये मैं अच्छे से वॉश कर देती हूँ। या रात के बर्तन जैसे इकट्ठे हो जाते हैं खाना खाने के बाद तो मैं इस तरह धो देती हूँ और सिंक जो है ना वो बहुत ज़बरदस्त हो जाती है और सिंक की जो चमक है वो वैसी ही रहती है। तो इधर जो है ना अलीज़ा फ़ातिमा के चाचू जो हैं वो बाहर जा रहे थे दूध वगैरह लेने के लिए और ये पीछे से ज़िद कर रही थी कि मैंने तो जाना ही जाना है, जाना ही जाना है। और आपको पता है ये ख़ुद भी बाइक पे बैठ जाती है, इसे कुछ समझ नहीं आती। मुझे ना इतना डर लगता है कि ये गिर ना जाए, पर इसे जो है ना बिल्कुल भी डर नहीं लगता और ये ना क्या करती है कि आराम से उसके ऊपर बैठ जाती है। आजकल का जो मौसम है ना वो बहुत ही अजीब होता जा रहा है। बारिश होती है तो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, बच्चों के लिए जो है ना वो इतना मौसम जो है वो अच्छा नहीं होता और हमारे लिए भी अच्छा नहीं है। मुझे ख़ुद जो है ना 2 दिन बहुत ज़ुकाम लगा रहा है और काफ़ी तबीयत जो है ना अजीब सी होती रही है, जिस्म अजीब सा मतलब कैसे लग रहा था जैसे बहुत बुखार हो रहा है, जिस्म टूट रहा है, ऐसे होता है। तो साथ जो है ना खाना वगैरह जिन बच्चों को हज़म नहीं होता या बड़ों को हज़म नहीं होता, उनके लिए ये कहवा जो है ना वो बहुत ज़बरदस्त है। मैं क्या करती हूँ, इलायची, सौंफ और अजवाइन और साथ जो है ना सफ़ेद पुदीना जो है ना वो बेस्ट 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 है। आप किसी भी कहवे में सफ़ेद पुदीना यूज़ करें ना तो वो बहुत ज़बरदस्त होता है, क्योंकि बच्चे जो है ना बच्चों के लिए भी बहुत ज़बरदस्त है। बच्चों को अगर खांसी है, ज़ुकाम है, उसके लिए भी सफ़ेद पुदीना जो है वो बेस्ट होता है। तो अगर उनका पेट दर्द कर रहा है, पेट ख़राब है, कोई भी इस तरह का मसला है ना, सफ़ेद पुदीने का कहवा बना दो बच्चों को तो बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो है ना मैंने ये सारी चीज़ें डाल के तो कहवा बनाया है और ये मैंने अपने लिए बनाया था, क्योंकि जो है ना मुझे भी आजकल बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम खांसी हो रही है। तो मैंने सोचा कि चलो जी मैं ख़ुद बना के पीऊँ ना, ताकि जो मेरी आइज़ल फ़ातिमा है ना उससे जो है वो तो ठीक हो ना, उसे भी थोड़ा सा दिया और ख़ुद भी पिया है तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर जो है तबीयत है। ठीक है जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सब अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, टाटा बाय बाय।